अब मिट्टी प्रदूषण और साउंड प्रदूषण, सॉइल पोल्यूशन और साउंड पोल्यूशन या नॉइज पोल्यूशन के बारे में अब हमें जानना है। तो सबसे पहले अगर मिट्टी प्रदूषण का परिभाषा पूछा जाए तो कहेंगे हमारी प्राकृतिक संपत्ति मिट्टी को विभिन्न कारणों से दूषित होने की क्रिया को हम सॉइल पोल्यूशन या मिट्टी प्रदूषण कहते हैं। तो इसके कई कारण हैं। पहला कारण इसमें है एसिड रेन, जिसको हम लोग अम्ल वर्षा कहते हैं। जब एसिड रेन होता है, पिछले अध्याय में इसको बताया गया था, जो आकाश में जब उसके कुछ कण है SO2 NO2 इत्यादि जलवाष्प संग में घुलकर ये एसिड का निर्माण करते हैं। तो जब अम्ल वर्षा होता है तो उसके वजह से अब वो वर्षा जब नीचे मिट्टी में गिरता है तो मिट्टी अम्लीय एसिडिक हो जाता है। अम्लीय होने से उसकी उर्वरा शक्ति कुछ कम हो जाती है, घट जाती है। ये पहला कारण है। दूसरा, हम लोग खेती में अधिक मात्रा में प्रयोग करते हैं इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड और फंगिसाइड्स का। ये तीनों का उपयोग करते हैं ताकि फसलों को बचाया जा सके। फसल तो बचते हैं लेकिन इन हानिकारक दवाओं का प्रभाव भी, दुष्प्रभाव अधिक पड़ता है। ये मिट्टी में गिरते हैं वर्षा के जल के साथ और मिट्टी को ये दूषित करते हैं। रासायनिक खाद का जो हम प्रयोग करते हैं तो ये रासायनिक खाद बार बार प्रयोग करने से जो पृथ्वी मिट्टी की अपनी जो प्राकृतिक उर्वरा शक्ति है वो नष्ट होते जाती है, उनकी शक्ति दिन प्रतिदिन कम हो जाती है। हम जो कंपोस्ट खाद का प्रयोग करते हैं उससे उसकी उर्वरा शक्ति बनी रहती है, परंतु रासायनिक खाद जो है केमिकल फर्टिलाइज़र, इसके प्रयोग से हमारा जो मिट्टी का उर्वरा शक्ति ये कम होती जाती है। इसके अलावा गांव और शहरों में तो है ही, गांव में भी लोग कूड़ा कचरा जो है ये जहां तहां फेंक देते हैं, वो मिट्टी को गंदा करता है। उद्योग धंधे हैं, वो उसमें कई प्रकार के उद्योग हैं, धातु उद्योग भी हैं। ये सब अपने विषैले पदार्थों को, हानिकारक पदार्थों को जहां तहां मिट्टी में फेंक देते हैं। हॉस्पिटल जो है, अस्पताल, ये अपने गंदे पदार्थों को, विषैले पदार्थों को, दूषित पदार्थों को ये मिट्टी में ही कहीं डंप कर देते हैं और इससे जो है ये हानिकारक जीवाणु पैदा होते हैं। जो नुकसानदेह था, इससे हानिकारक जीवाणु पैदा होते हैं और हमारे ये मिट्टी को प्रदूषित करते हैं। तो ये सब कुछ कारण है मिट्टी के प्रदूषण करने का। इसके बाद अब हम इसका प्रभाव जानेंगे कि इसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो प्रभाव में सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके प्रभाव से खेतों की जो प्राकृतिक उर्वरा शक्ति होती है, जिससे हम लोग पहले कंपोस्ट खाद देकर या ऐसे भी उपजाते थे, तो वो शक्ति इसकी नष्ट होती जाती है। पहले इसकी नुकसान हो रहा है। इसके अलावा जो हम हानिकारक पदार्थ खेतों में या मिट्टी में फेंकते हैं, अब इस पर जो पेड़ पौधे उगते हैं, तो पेड़ पौधे, उनकी जो जड़ें हैं, जब वो जल को ग्रहण करती हैं तो ग्रहण करते समय अब वो उस हानिकारक विषैले पदार्थों को भी उन्हें ग्रहण करना पड़ता है। अब वो ग्रहण करके वो पौधों के ऊपरी भाग में पहुंचते हैं और अब वो हम पौधों के फल को, फूल को, उसके डाली को, उसकी पत्तियों को खाते हैं, तो वो हानिकारक पदार्थ उसमें पहुंच जाते हैं। अब उसके बाद हम जब उन्हें खाते हैं तो वो हानिकारक पदार्थ हमारे शरीर में पहुंच जाते हैं और पहुंचकर विभिन्न प्रकार के रोग उत्पन्न करते हैं। इसके अलावा जो कुछ हानिकारक पदार्थ हैं, कोबाल्ट, निकेल, पारा, शीशा, इसको लेड कहते हैं, आर्सेनिक, ये सब पदार्थ भी पौधों की सहायता से ही हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। जैसे ऊपर बता चुके हैं अभी, पौधे उन्हें ग्रहण करते हैं, वो मिट्टी में रहते हैं तो पौधे उन्हें ग्रहण कर लेते हैं और उसके वो हमारे पौधों से हमारे शरीर में पहुंच जाते हैं और हमें रोग उत्पन्न करते हैं। अब ये प्रवेश करके हमारे किडनी को, लीवर को, फेफड़ों, ये दोनों खराब तो करते हैं और फेफड़ों में भी ये जमा होने लगते हैं।
और इसी के प्रभाव से हमारे किडनी में जो पथरी होती है ये भी हो जाती है। कभी कभी उल्टी की भी शिकायत होने लगती है और एनीमिया जो है, रक्त कमी का रोग, ये सब इन हानिकारक पदार्थों की वजह से भी देखा जाता है। तो ये इसका मुख्य प्रभाव है। हमें एक और जाननी है इस विषय में, बायोलॉजिकल मैग्नीफिकेशन, जैविक आवर्धन, ये क्या है। तो हम जो मिट्टी प्रदूषण पढ़ रहे हैं तो कई ऐसे प्रदूषक हैं, पहले बता चुके हैं, वे पदार्थ जो प्रदूषण करते हैं उसे हम प्रदूषक कहते हैं। तो कुछ ऐसे प्रदूषक हैं जैसे पारा, शीशा, जस्ता, कैडमियम, टीन, ये सब कुछ प्रदूषक है जो मिट्टी में आते हैं। अब उसके बाद पौधों में आएंगे और फूड चेन, खाद्य जो श्रृंखला है, ये 9th क्लास में पढ़ा गया था। खाद्य श्रृंखला के द्वारा वो पहले पौधों में आएंगे और जब उसके बाद पौधे को हम लोग खाएंगे तो वो फिर जंतुओं में प्रवेश करते हैं। पहले पौधों में आएंगे, फिर जंतुओं में प्रवेश करते हैं। अब प्रत्येक ट्रॉपिक लेवल क्या होता है, जैसे 9 में बताया गया था, उत्पादक और ये उत्पादक उपभोक्ता अपघटन करता था। तो उत्पादक से जो उपभोक्ता है, तो उपभोक्ता में भी बताया गया था 3 तरह का उपभोक्ता होता है, प्रथम श्रेणी का उपभोक्ता, द्वितीय श्रेणी का उपभोक्ता और तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता। तो ये ट्रॉपिक लेवल पर ये बढ़ती जाती हैं और उच्च जो उपभोक्ता है, इसमें हम लोग इसी तरह शेर भाग आता है, लेकिन हम भी उच्च उपभोक्ता में आते हैं। तो इनमें हमारे में ये अधिक मात्रा में ये हानिकारक पदार्थ जमा होते हैं। इसी को हम जैविक आवर्धन कहते हैं। तो ये सब कुछ प्रभाव है जो मिट्टी प्रदूषण के कारण होता है। अब इस भाग का अंतिम भाग है ध्वनि प्रदूषण, साउंड पोल्यूशन या नॉइज़ पोल्यूशन। तो ध्वनि, ये इसको मापने की जो इकाई है उसे हम डेसिबल कहते हैं, शॉर्ट में डीबी में लिखते हैं। तो ध्वनि को मापने की जो इकाई है उसे हम डेसिबल कहते हैं। ऐसा देखा जाता है कि 65 डेसिबल तक का ध्वनि जो है ये हमें प्रिय लगता है, और बहुत का भी जो इससे और थोड़ा अधिक भी चलेगा, लेकिन 100 डेसिबल से अगर अधिक हो जाता है, 90 से 100 के बीच इससे अधिक होने लगता है, तो ये हमारे कानों को अप्रिय लगते हैं, ये अच्छे नहीं लगते हैं। इन्हीं को हम नॉइस या शोरगुल या साउंड पोल्यूशन हम कहेंगे। तो इसके भी बहुत सारे कारण हैं। कारणों में ज्वालामुखी फटने से काफ़ी तेज़ आवाज़ होती है। इसके अलावा जब बादल बरसात में या ऐसे भी तेज़ गरजते हैं तो इससे भी साउंड पोल्यूशन होता है। कल कारखाने के जो मशीन हैं, वो मशीन के लगातार चलने से भी जो आवाज़ें निकलती हैं, आसपास के लोगों को काफ़ी कठिनाई होती हैं। यान वाहन, ट्रक, मोटर, बस, स्कूटर, इन सबों के आवाज़ से, इनके हॉर्न से भी हमें परेशानी होती है, साउंड पोल्यूशन होता है। वायुयान जब तेज़ गति से नीचे की ओर गुजरते हैं तो उनमें भी ये तेज़ आवाज़ होती हैं। इसके अलावा बम विस्फोट जब होता है तो उससे भी हमारे कानों को नुकसान पहुंचता है। विभिन्न प्रकार के हॉर्न जो होते हैं ये तो प्रयोग में आते ही हैं, ये भी साउंड पोल्यूशन करते हैं। इसके अलावा विभिन्न राजनैतिक, धार्मिक, शादी विवाह के अवसर पर हम लोग अंधाधुंध लाउड स्पीकरों का उपयोग करते हैं। तो ये लाउड स्पीकर भी ये हमारे साउंड पोल्यूशन करने में इनकी भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो ये सब कुछ कारण हैं जिसके वजह से साउंड पोल्यूशन होता है। अब हमें जानना है इसका प्रभाव क्या है, ये कैसे हमें प्रभावित करते हैं। तो अत्यधिक तेज ध्वनि से सुनने की क्षमता नष्ट होने लगती है। हम बार बार सुनते रहेंगे, लेकिन बहुत तेज, अचानक तेज बम फटता है कभी, तो हम कुछ देर के लिए सुनने हो जाते हैं। तो इसी तरह की अचानक बहुत तेज ध्वनि से हमारे सुनने की क्षमता धीरे धीरे नष्ट होने लगती है और हो सकता है कि वो परमानेंट नष्ट हो जाए। दूसरा प्रभाव है, यह हमारे रक्त परिवहन को प्रभावित करता है। ब्लड सर्कुलेशन भी इससे प्रभावित होती है। और हार्ट डिजीजेज, विभिन्न प्रकार के ये हृदय रोग भी ध्वनि प्रदूषण की वजह से उत्पन्न होता है। इससे हमें चिड़चिड़ापन भी लगता है, मन हमारा खिन्न रहता है। बच्चों की लिखाई पढ़ाई भी ठीक से नहीं हो पाती है, उनका भी ध्यान भटकने लगता है।
इसके अलावा हमारा रक्तचाप, जिसको ब्लड प्रेशर कहते हैं, यह भी बढ़ने लगता है। हमारी पाचन शक्ति भी इससे प्रभावित होती है, पाचन शक्ति पर भी इसका दुष्प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा जो गर्भवती स्त्रियां हैं, इनके गर्भ में जो बच्चे पल रहे होते हैं, अधिक साउंड पोल्यूशन के कारण उन बच्चों में तंत्रिकीय समस्या, नर्वस प्रॉब्लम भी दिखाई बाद में पड़ सकती है। ये साउंड पोल्यूशन के भी कारण है। इसके अलावा ये हमें नींद में बाधा पहुंचाते हैं, हम ठीक से सो नहीं पाते हैं, जिससे हमारी मानसिक अवस्था गड़बड़ हो जाती है। ये कुछ सब विशेष कारण है। इसके अलावा ये सब तो मनुष्य पर होता है, लेकिन कुछ जंगली जीव जंतुओं पर भी इसका बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। जंगल के ऊपर से जब वायुयान गुजरते हैं तेज़ गति से, तेज़ आवाज़ से, इसके अलावा उसमें भी कुछ यान वाहन उसके आसपास की सड़कों से तेज़ गति से गुजरती हैं, तो उसकी आवाज़ जो होती है, उस आवाज़ से पशु पक्षियों के दैनिक क्रियाकलापों में और उनकी प्रजनन, रिप्रोडक्शन की क्रिया में काफ़ी बाधा पहुंचती है। इसके अलावा बम विस्फोट जब होता है तो हम देखते हैं कि उससे पशु पक्षी घबरा जाते हैं, वो उड़कर डर से भागने लगते हैं, पशु भी जहाँ तहाँ भाग जाते हैं, पक्षियाँ उड़ने लगती हैं, ये सब उन पर प्रभाव होता है। और एक और देखा गया है कि चूहों में तीव्र ध्वनि प्रदूषण जब होता है तो उनके भ्रूण, एम्ब्रियो, जो है उनके गर्भ में जो बच्चे होते हैं, उनकी वृद्धि कम हो जाती है। तो ये सब है ध्वनि जो पोल्यूशन है, इसका दुष्प्रभाव ये मनुष्य पर भी पड़ता है और जंतुओं पर भी पड़ता है। तो ये था मिट्टी प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण।